देखी पारुथबो एटा हमर घर है माटिर घर है ये कहेला हमर लगी एटा महल है। चुआर अवस्था देखो इनसी विपद ठानु एटा कम नहीं कार जीवन पले जावा काଣା हेवा इदिनर केनसी माने नहीं आमर गाँव व्यू देखी पारुथिबो ई गाँ न बेसी करी माटिर घर अच्छे पक्का घर एमती ही नहीं न भी कम मंदिर जगन्नाथ मंदिर टी बनुची ई वर्ष तो कंप्लीट नहीं हेबार देल आरे वर्ष प्रतिष्ठा हेबा एछन जिमा शिव मंदिर गोटे भी अच्छे आउ खेद आड़ू टिके बुली आसमा तापर शिव मंदिर के जिमा इटा हमर गाँव स्विमिंग पूल पहले बंद बंद बोलस हमारे आड़े sambalpuri तो एचन पल्ले आनो खेत के घरों बाहरी दिला जी चली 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 कर खेत के पल्ले आसलानो एचन देखमा खेत रो धान केंदा है मूग बिरी ओकड़ो बैल सब परिया गोटे धरी तुम गजब लगुवा ना यहाँ हूँ चाषीर महत्व है परिया धर पागड़ी भिड़बार महत्व हूँ इटा कि जिते खरा करते ठे खरा करते भी पागड़ी भिड़ देला बेले मोर के कैंसी प्रेशर नहीं पड़े मोर दुखे नहीं कि मोर नहीं बुले चिंता रे काम देखी पारुथिबो ई आठ रे जोगे जो हमें मफल इटा आमर ककड़ो बोटा अलग वर्ष ककड़ो हेतिन आज के बेल खे आम ई समियाती हेले इथर तो फुल पड़ी ककड़ो नहीं फल बारता इटा क्या गज कि कही पार्ब भाई मैंने क्या गज कमेंट कर जो जानी बेले इटा के आमर इे कहसुँ कहरिया तुम इे क्या काଣା कहसन जी कमेंट करब कहरिया पट है जिनटा कौन गसुँ खट खुटा हेसी दिन वर्षा तो अच्छा वर्षा बाकी जोरसोर हो जाए हमारे आड़े या दिन आधा घंटा हो फैन बरसुला ऐसा के खरा कर तुम आड़े के वर्षा हो धान भिड़ा बुड़ी सरलान कि केन्ता टी कमेंट कर मैंने जानबार अच्छे एछन पले आन आम शिव मंदिर के पहुँची गलान टी देखी दियो।